एक लड़का था जो हमेशा अपने नकल्स को क्रैक करता था। स्कूल पे, घर पे, हर सब कहते थे हाथ खराब हो जाएंगे, हाथ लंबे नहीं होंगे, हाथ छोटे ही रह जाएंगे। और कई लोग का तो ये भी कहना है कि इससे अर्थराइटिस होता है। लेकिन क्या सच में नकल्स क्रैक करने से अर्थराइटिस होता है? साइंस क्या कहती है? जब हम अपने नकल्स क्रैक करते हैं, जॉइंट के अंदर गैस बबल्स कोलैप्स होते हैं। उसकी वजह से पॉप या क्रैक का साउंड आता है। अब तक कोई साइंटिफिक प्रूफ नहीं मिला है कि इससे कोई अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम होती है। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम है नकल्स क्रैक, तो रिलैक्स। पर अगर पेन या स्वेलिंग है तो डॉक्टर से जरूर मिलो। तब तक इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब